दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दो प्रेमी के बारे में। दो प्रेमी जब वो प्यार करते हैं तो बहुत मजा आता है, और जब उनकी दिल टूटती है तो क्या हाल होता है, मैं उसी पे बात करने वाला हूँ। वो अपने आप को संभाल नहीं पाते हैं, तो उसी पे हम बात करने वाले हैं कि कैसे संभालें अपने आप को। पहले तो दिल टूटना नहीं चाहिए अगर कोई प्यार करता है तो, बहुत गलत होता है ये। लेकिन टूट जाता है तो क्या करें, बहुत सी मजबूरियां होता है जो टूट जाता है, या उनको वो नहीं समझ में आता बात में। तो उसी पे हम बात करने वाले हैं आज कि हम उससे हम कैसे बचें, हमें शरीर पे बाद में असर असर कैसे होता है, उससे बचना कैसे चाहिए, उसी के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। दोस्तों क्या है कि हम दिल अगर टूट जाए, किसी इंसान का आदत लग जाता है, किसी इंसान का अगर आदत लग जाए तो अचानक उसको जाना बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाता है। आप अपने आप को संभाल नहीं पाते हैं, बहुत ज्यादा दिक्कत होता है आपको संभालने में। चाहे वो लोग कितना भी समझा ले आपको समझ नहीं आएगा, क्योंकि आपको उसका आदत पड़ गया है उस इंसान का। उस इंसान का आपको आदत पड़ गया है, तो आप जाहिर सी बात है नहीं रह सकते अलग। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आप तो एक बार अलग हो जाते हैं, उसके बाद उस टाइप के आप गाना सुनते हैं, या अपने आप को शराब में डुबो लेते हैं, या बहुत लोग समझाते हैं उसी के बात लेके, उसी का नाम लेके, तो हमें शरीर पर बहुत ज्यादा डिफेक्ट पड़ता है, परेशानियां होता है हमें। तो आप क्या करें, अगर उस चीज से बचना है तो पहले तो अपने माइंड से धीरे धीरे निकालें उसको। आप कंटिन्यू थोड़ा थोड़ा आप हर रोज उसको भूलने की कोशिश कीजिए। और आपको गलत चीज पे ऊपर नहीं जाना है, आपको शराब नहीं पीना है, चाहे और सी बहुत सी चीज है, गलत गाने नहीं सुनना है, उस टाइप का गाना नहीं सुनना है जिस टाइप का अगर दिल टूट गया। तो बहुत लोग हैं जो गाना सुनने लगते हैं और पूरे पूरे दिन, तो वो चीज नहीं करना है आपको। कोई नया चीज करना है जिससे आपको धीरे धीरे उस चीज से आप अलग होए, क्योंकि आप जितना उसको याद करेंगे या उसके बारे में सोचेंगे उतना ही आपको वो इंसान माइंड पे आपको जोड़ पड़ेगा, दिमाग में जोड़ पड़ेगा, उसको टेंशन में रहेंगे आप। तो वो चीज से इसीलिए बचना चाहिए, क्योंकि जब हम किसी इंसान की आदत पड़ जाता है तो जाहिर सी बात है उससे अलग रहना बहुत दिक्कत हो जाता है। बहुत लोग बर्बाद हो जाते हैं, बहुत लोग कुछ बहुत ही गलत काम करते हैं, वो चीज से नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं करना है। और उससे धीरे धीरे आपको हटना है, कोशिश करना है कि आप कुछ बढ़िया सीखें, कुछ नया सीखें, उससे कुछ समझ सीखें आप। तो आपको कभी भी ना उस बारे में नहीं सोचना है जो उन्होंने किया था या कैसे किया, नहीं, उसको धीरे धीरे छोड़ना है उसको। या अपने फोन में अपने रिकॉर्डिंग होया है आपका, या कोई बात आपने कहीं पे फोटो खिंचवाया, जो भी कहीं मिला उसका वीडियो बनाया, बहुत सी चीज किया, तो वो चीज से आपको बचना है। वो चीज बार बार आपको दिखना नहीं है, उस चीज को आपको देखना दिखना नहीं है। जब उसको आप भूलना चाहते हो, अब जान रहे हो कि वो चीज चला गया, इंसान हमारी जिंदगी में कभी आएगा ही नहीं, तो आपको क्या फायदा उस चीज को याद करके, कोई फायदा है? अगर इंसान आपको आपका होता तो छोड़ के जाता? नहीं जाता ना, किसी भी कीमत पर नहीं जाता। वादे बहुत किया हुआ, हजार वादे किया हुआ, लेकिन टूट गया ना, क्योंकि वादे अपने ही करते हैं और धोखा भी अपने ही देते हैं। अब मौका भी अपने लोग को देते हैं धोखा देने के लिए, क्योंकि हम जब ज्यादा बिलीव करने लगते हैं, ट्रस्ट करने लगते हैं उस पर, तो हमें वहां जो ट्रस्ट, इंसान जो विश्वास करता है ना, विश्वास ऐसा चीज हो गया ना आजकल, कोई कीमत नहीं है विश्वास का। विश्वास कर लिया, पहचानना मुश्किल है भाई किसी को, आप नहीं पहचान सकते। आप हर चेहरे पे डबल नकाब है, कितना नकाब उतारोगे आप? आपके पीठ पीछे क्या हो रहा है, आपके सामने क्या होता है, सब दो हो गया है, नहीं समझ पाओगे आप। जिनको धोखा देना है आपको तो धोखा दे देंगे, चाहे क्या आप दुनिया कोई भी चीज आप कर लो, या उनके लिए आप कुछ भी कर लो, वो आपका नहीं होने वाले हैं। और जो होने वाले हैं, जो आपको छोड़ के नहीं जाने वाले हैं, वो आपसे कभी भी, चाहे उनके साथ आप कुछ भी कर लो, आप गुस्सा भी हो जाओ या कुछ भी कर लो, मतलब आपको उतना नहीं करेंगे। आप जो छोड़ के किसी भी कीमत में जाएंगे ही नहीं। जिनको छोड़ के जाना होगा आपको छोटे छोटे बहाने पे छोड़ के जाएंगे, छोटी छोटी बातें पे रुस जाएंगे, गुस्सा हो जाएंगे, क्योंकि उनको आपको बहाना चाहिए। आपको बहाना चाहिए उनको छोड़ने के लिए, आपको छोड़ने के लिए उनको सिर्फ बहाना चाहिए, कोई भी बहाना चाहिए, वो छोड़ेंगे नहीं आपको, क्योंकि अब उनको कोई चीज बहाना चाहिए जो आपसे वो दूर होना चाहते हैं या दूर हो गए हैं। तो ये चीजें होते हैं तो हमें टेंशन दे देता है, जिस किसी का आदत लग जाता है तो बहुत ज्यादा हमें संभलना मुश्किल होता है। तो अभी जो आपको बताया वही ट्रिक अपनाना है आपको, कि उस चीजों को बार बार देख के याद नहीं करना है, उनको फोटो देख के याद नहीं करना है, या उनके जो वॉइस रिकॉर्डिंग हम कर लेते हैं, कितनी बार बहुत लोग कर लेते हैं,
तो वो भी चीज नहीं सुनना है, कुछ भी नहीं सुनना, मतलब उनके बारे में धीरे धीरे आपको निकालना है और कुछ नए काम में लगाना। जो आप पहले से काम कर रहे हैं उसको भी छोड़ दो, या उस काम में आप खुद मजबूती से और वो काम को करो, आप मेहनती से आप करो। क्योंकि आप जैसे आप बेला रहते हो, आपको जाहिर सी बात है, अगर ऐसा चीज होता है किसी इंसान के लाइफ में होता है, घटना होता है, तो उसको काम करने का मन नहीं करता है, अकेले रहने का मन करता है। तो ऐसी ये चीज नहीं करना, आपको अकेले नहीं रहना है। क्योंकि अकेले रहोगे तो वही याद आपको बार बार दिमाग में घूमेगा और उस बात के लिए और ज्यादा आप टेंशन में रहोगे। तो आपको अकेले नहीं रहना है, या तो अपने काम पे ध्यान देना है, काम में पूरा प्रॉपर डूब जाना है, आपको काम में ही ध्यान लगाते रहना है, या उस व्यक्ति के बारे में नहीं सोचना है किसी भी कीमत पे। या अगर कोई और बढ़िया काम आप कर रहे हो तो उसमें आप माइंड को फ्री मत करो उस समय, कुछ दिन के लिए, 2-3 महीने के लिए माइंड को फ्री मत करो। आप माइंड को इतना बिजी कर दो कि अगले वाला इंसान का जो बुरी असर जो आपके दिमाग पे जो पड़ रहा है, उस बात को भूल जाओ। आप भूलना मुश्किल है, लेकिन आप धीरे धीरे करोगे तो भूल जाओगे आप। कोई चीज काम नामुमकिन आजकल तक नहीं है। वो छोड़ के गए आपको 1000 लड़की, कोई ऑक्सीजन थोड़े ना है कि आपके दिल से निकल गया तो अब उसके लिए आप जान ही दे दोगे यार, रहेगा जिंदा ही नहीं रहोगे, ऐसा कुछ नहीं है। 1000 तरीके हैं जिंदा रहने के लिए, एक लड़की नहीं है तो, या एक लड़का ही नहीं है, बहुत सी चीज है। हमारे लाइफ के बारे में जियो ना, आप अपने बारे में सोचो ना। जिस दिन खुद के पहचानोगे ये सब चीज लफड़े से हट जाओगे आप। कोई इंसान क्या कह रहा है, कुछ कर रहा है, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा आप, क्योंकि आपको कुछ बनना है जिंदगी में। क्योंकि जब आप अपने सिंगल राहों पे, कठिन राहों पे चलोगे ना, तो बहुत सी चीज है जो हमें रोकती है उस चीज करने के लिए। तो हमें छोटी छोटी बातों पे लड़ना नहीं है, या झगड़ा नहीं करना है, या उसको लेके दिल पे लगाना नहीं है। अगर छोटी छोटी बातों के अगर दिल पे लगाते रहोगे तो आप छोटी छोटी बातों में उलझ जाओगे, उसी चीज में आप रह जाओगे, तो आगे आपको दिमाग में वो कोई बढ़िया चीज नहीं आएगा, या आप कर नहीं पाओगे। तो ऐसा नहीं करना है, छोटी छोटी बातों को इग्नोर करना है, या जो आपको छोड़ के जा रहे हैं उनसे आपको भिड़ना नहीं है, या लड़ना नहीं है, फालतू जवाब नहीं देना उनको आप धीरे धीरे इग्नोर करो। आप कितने से लड़ोगे आप? तो आपको उनसे लड़ना नहीं है, या दोबारा उनसे बहस नहीं करना है, आप उनको इग्नोर कर देना है। बोल के चले कोई फर्क नहीं पड़ता यार। मान लो आपको किसी को आपको उकसाना है, आपको किसी से लड़ना है आपको, तो आपको गाली दे देगा, 4 गाली दे देगा। तो उसमें उस समय आपको क्या सोचना है कि हमें किस समय गुस्सा आता है, किस समय हमें गुस्सा करना चाहिए। आपको गुस्सा नहीं आ रहा है, आपको किसी इंसान ने आपको गाली दे दिया, बेमतलब क्या, आपने कुछ नहीं किया, चलते हैं कुछ ठग गया, टच गया, गाली दे दिया, जाने दो, बाद में देख लेंगे उसको। ये सोच के वहां से हट जाना है आपको, क्योंकि आप उस समय किसी और काम के में बिजी हो आप। और अगर इंसान ने उसने किसी कारण आपको जान से किया, जो वैसे कर दिया, आप उसमें उलझ जाओगे, बह जाओगे, बगैर फालतू के हो जाएगी। तो उस समय आपको नहीं करना, आपका भी समय आएगा फिर जवाब देना है, अगर अगला कर रहा है तो उसमें आपसे बहस नहीं करना है। तो आशा करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करना।